गुड मॉर्निंग मैम। मॉर्निंग। वेव। अरे वाह, आ गया। क्या है ये? सरप्राइज। सरप्राइज। थैंक यू वेरी मच यार। थैंक यू। थैंक यू। देखो, दिवाली आने वाली है और मुझे पता है कि सफाई को लेकर तुम पूरा घर सर पर उठाने वाली हो, इसलिए मैंने तुम्हारे लिए यूरो क्लीन मॉप एंड वैक ऑर्डर कर दिया है। नाउ वी कैन बी दिवाली रेडी। आप घर की सफाई में इंटरेस्ट कब से लेने लगे? बताता हूँ। नाउ यू नो योरसेल्फ, you can be a little clumsy. अच्छा। For instance, you've made this fantastic cup of coffee. लेकिन ये गलती से ऐसे स्पिल हो जाता। See, ये कुछ ऐसे easily साफ कर देगा। वाओ, बिना पोछे के सब साफ हो गया। तो इतना ही करता है या और भी कुछ करता है? So why don't you give it a go? Try. कारपेट पे किसी के बाल हो, फ्लोर पर गंदा पानी हो या नूडल्स हो, ये सब क्लीन कर देगा। I'm impressed. है ना? And not only that, it comes with a self-cleaning dog. Super easy to clean मिनटों में। आज ना बीवी को खुश कर दिया आज आपने। Let's go, घर साफ करते। हाँ चलो। हमने तो बना लिया हमारे घर को दिवाली रेडी विथ यूरो क्लीन मॉप एंड वैक। क्या आपका घर है दिवाली रेडी? Sign up for a free home demo on eurekaforbes.com or just call to order now. Happy Diwali, guys.